हेलो गाइज, कैसे हो आप सब। आपका अपना दोस्त आरिश और एक नई वीडियो के साथ। आज के इस वीडियो में हम बताएंगे आपका फोन में आवाज नहीं आता है, साउंड प्रॉब्लम है, तो इस वीडियो को देखकर आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। इस वीडियो को देखकर आप ठीक कर सकते हैं। देखिए, इसको जब हम ये फोन लगाते हैं तो साउंड आता है, लेकिन वीडियो प्ले करते हैं तो साउंड नहीं आता है। चलिए हम पहले इसमें आपको कॉल लगाकर दिखाते हैं। तो ये हमने कॉल लगाया है और इसका स्पीकर ऑन करते हैं। तो देखिए इसमें साउंड आ रहा है। कृपया रिचार्ज कराएं। आपका खाता अस्थायी तौर पर बंद कर दिया गया है। साउंड आ रहा है। अब वीडियो प्ले करके आपको हम दिखाते हैं। तो यहाँ पे देखिए, इस वीडियो को हम प्ले करते हैं और फुल साउंड है, लेकिन कोई साउंड इसमें नहीं आ रहा है। तो फिर से हम इसी वीडियो को आपको प्ले करके भी दिखाएंगे और साउंड भी दिखाएंगे इसको ठीक करके। तो करना क्या है, इसके लिए प्ले स्टोर में जाना है और एक एप्लीकेशन हमें यहाँ पे इंस्टॉल करना है। अगर आप का इंस्टॉल नहीं तो आप इंस्टॉल कर लें। ये हेडफोन मोड ऑफ हमारा यहाँ पे इंस्टॉल है, तो हम इसको सिर्फ ओपन कर लेंगे। थोड़ा वेट करना होगा जब तक आप वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि आपका प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व होगा ही 100% गारंटी के साथ। और अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको इस तरह के नॉलेज और जानकारी यूजफुल वीडियो आपको इस चैनल पे देखने को मिलते रहेगा। और अगर आप सब्सक्राइब कर लिए हैं तो ऑल का नोटिफिकेशन सेट कर लें, ताकि जो भी हम वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ओपन होने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने दिखेगा। तो इसे करना क्या है, यहाँ पे दो ऑप्शन है, एक हेडफोन का और एक स्पीकर का। तो इस हेडफोन के आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे 3 प्रोसेस हमें कंप्लीट करना है। 2 प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाएगा यस और नो का, तो हमें यहाँ पे यस कर देना है। तो तीसरा प्रोसेस भी कंप्लीट हो गया। इसके बाद ये जो स्पीकर का आइकन दिख रहा है इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे भी तीनों प्रोसेस को कंप्लीट करना है। और जैसे यहाँ पे आप कंप्लीट करते हैं, आपका रिंगटोन बजने लगेगा। और चेक करने के लिए आप यहाँ टेस्ट पे भी क्लिक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो चलिए अब देखते हैं उस वीडियो को प्ले करके, जो प्ले करने के बाद साउंड नहीं आ रहा था। तो यही वो वीडियो है, इसको प्ले करते हैं। देखिए फर्स्ट क्लास। तो इस तरह से आप ठीक कर सकते हैं। और अगर आप इस ऐप को आप अगर हटा भी दें, अनइंस्टॉल कर लें, तो भी ये आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।